जल्दी जाएंगे वरना तेरे अब्बू नाराज हो जाएंगे। अल्लाह रखी। हाँ जी। घर बाद में जाना है, पहले हमें डीजे पे धुआं उठाना है। ठीक कह रही हो हीरे जी। तो डीजे लग रहा, खूब नाचेंगे, खूब एंजॉय करेंगे। नहीं नहीं, ये दुश्मनों का गांव है, खाना खाओ और निकल जाओ। देखो कितने लोग नाच रहे हैं, मैं तो नाचूंगा। चल ठीक है, ना मानता तो नाच ले। दस किले मेरे नाम से गोरी, एक कुआ है पानी का, कई कोटी बांबू के मेरे ठाट बना दू रानी का। दस किले मेरे नाम से गोरी, एक कुआ है पानी का, कई कोटी बांबू के मेरे ठाट बना दू रानी का। क्या नाम है तुम्हारा? हीरे नाम है मेरा। नाचो कैसे बंद होगी? हाँ हाँ नाचूंगी। तुम भी नाचो। ठीक है मैं नाचता हूँ। सब भाइयों के अलग अलग हैं किले, दस दस बाटे के, मेरे बापू ने छाती लाए काम करे ना घाटे के। सब भाइयों के अलग अलग हैं किले, दस दस बाटे के, मेरे बापू ने छाती लाए काम करे ना घाटे के, काम करे ना घाटे के। बड़ा है परिवार मेरा, तू नाचो। तुम भी तो नाचो। ठीक कह रही हो। हाँ नाचो नाचो। ये क्या कर रहे हो? चल घर चल। अब तू क्या हुआ भैया? होगी हमारे तो बरात में। चलो अपनी मालकिन नाराज हो जाएंगी। चल तू चल, अब हमें खाना भी नहीं खाना। चल घर चल। अरे चल क्या देख रहा तू? अरे चल तू घर चल, ये हमारे दुश्मनों के काम की लड़की है। ये दुनिया ये महफिल मेरे काम की नहीं। भाभी कौन है जो ये बाग में गाना गाता घूम रहा है और खामोखा ही नशे में झूम रहा है? ये दुनिया ये महफिल। बुल्ली भाभी जरा देखो ये कौन अनजान हमारे बाग में घुस आया है। अभी पूछती हूँ अभी पूछती हूँ। आने दो आने दो, कोई होगा हमारा खास, आने दो इसे हमारे पास। मैं अभी जाती हूँ अभी पूछ के आती हूँ। कौन हो जो बिना पूछे बाग में आए हो? तुम यहाँ आने से पहले जरा भी ना घबराए हो? एक नजर बारात में क्या देखा, ये दौड़ा चला आया है। आज पहली बार इस बंदे ने किसी को सर झुकाया है। बता उसे देख के क्यों शर्मा गई? क्या कोई पुरानी बात याद आ गई? बताओ तेरा दिल क्या कहता है, क्या वो तेरा चाहता है? चल पगली मुझे ऐसी बातों में ना उलझा। वो कौन है क्या चाहता है उससे पूछ करा। ठीक है जाती हूँ अभी पूछ के आती हूँ। अपने दिल का हाल बताओ जी, मेरी हीर को क्यों सताओ जी? माना वो मेरे दिल को भा गया मगर ये तो यहाँ तक भी आ गया। वो मेरे दिल का चैन अब करार भी वही है, वही मेरा संडे मंडे और गुरुवार भी वही है। ओ बे
पूछ के चल दी बहुत ही जल्दी। लगता है वो तेरी हकीकत जानेगा, उसकी बातों से लगता है तुझे ले जाके मानेगा। उससे ये पूछो, हमें चाहता है तो एतबार करना होगा, हर शहर में मेरा इंतजार करना होगा। ओए फिर आ रही है, लगता कोई बात ला रही है। कौन शहर कौन गांव से आया है? तख्त हजारा बंदे ने गांव बतलाया है। ओए बार बार सवाल कितनी देर में बतलाऊंगा, इससे तो मैं वहीं ना चला जाऊंगा। ये तो इधर ही आ रहा है, ये दिल क्यों घबरा रहा है? वो दुश्मनों के यहाँ से आ रहा है, तख्त हजारा गांव का नाम बता रहा है। चला जा, खो देंगे तेरी जवानी, मेरे घर वाले खत्म कर देंगे तेरी कहानी। ये बात तो सुनी होगी, प्यार करने वाले कभी डरते नहीं है, अमर हो जाते हैं, मगर मोहब्बत वाले कभी मरते नहीं है। तुम बातें करो, मैं अभी आती हूँ, तब तक गाय भैंसों को चारा खिला के आती हूँ। मुझे तेरे दर्शन होते रहे यही सोच के आया हूँ, जीना मरना साथ रहेगा सब छोड़ के आया हूँ। मेरे बड़ों से पूछ लियो, जो हुकुम दे वो आला, हर रोज मिलती रहूंगी जो वो तुम्हें बना ले ग्वाला। ठीक है, मैं तेरी बात को दिल से दोहराऊंगा, ग्वाला बना लेंगे, तेरे अब्बू के पास जाऊंगा। बातें खत्म हो गई हो तो घर भी जाना है, बहाना तो ढूंढ ले, अम्मी को क्या बताना है। ओए मुझे देखकर बिल्कुल खिल गई, खुदा से जो मांगा था वो चीज मुझे मिल गई। अरे अल्लाह रखी, जरा इधर तो आना, हीरे कहाँ गई है, जरा पता तो बताना। खेतों पे गई है, बस घूमने का बहाना है, बोल रही थी मुझे जाना पखाना है। ठीक है ठीक है, तू तो खरक का पूरा काम करके आई है ना, भैंसों को चारा पानी पूरा खिला के आई है ना। क्या करूँ मालकिन, मैं तो आपकी बात से पहले ही डरती हूँ, आपका ग्वाला भी भाग गया, अब मैं सारा काम अकेले ही करती हूँ। अरे बुल्ली तू कहाँ खो रही है, जरा उधर देख बच्ची रो रही है। मैं अभी जाती हूँ, बच्ची को चुप कराती हूँ। आओ बेटा आओ, चलो घुमा के लाती हूँ बाहर, आजा। अब ये बताओ मालकिन, सारा काम मुझे ही बताओगी या कोई नया ग्वाला भी लाओगी? अरे अल्लाह रखी, तेरा फैसला हमने कब टाला है, आज से तेरा ये नया गवाला है। कौन है ये, कहाँ का है ये, अता पता जान लिया या इसको वैसे ही अपना ग्वाला मान लिया? अता पता जानकर क्या हमें रिश्ता कराना है, खरक में पड़ा रहेगा, भैंसों को चराना है। वाह मेरी बेटी, एकदम बात सोले आने कह डाली है, मैंने तुझे यूं ही नाजो से नहीं पाली है। बोल बेटा, तू घर का सारा काम कर लेगा ना, गांव से बाहर भैंसों के साथ रह लेगा ना। हमें गांव और शहर से क्या करना है, हमारी मंजिल तो यही है, हमें जीना भी यहाँ मरना भी यहाँ। इसे सारे काम समझा दो, कहाँ रहना है कहाँ खाना है वो जगह भी दिखला दो। अल्लाह रखी, इसे खरक में ले जाओ और इसे सारा काम समझाओ। चलो तुम्हें खरक दिखाती हूँ और सारा काम बताती हूँ, जाओ काम समझ के आओ। चलो ये भी कमी पूरी हुई, आ गया नया ग्वाला, अब चाहे कितना ही पड़ता रहे जाड़ा और पाला। ठीक है,
आ जा तू मेरे दिल के चैन, बिन देखे गुजर ना जाए दिनों और रैन। देखो हीर में तेरी खातर भैंस भी चराऊंगा, अगर तूने मुंह मोड़ा तो मैं जीते जी मर जाऊंगा। अरे पगले, तू आज यहाँ है, तू मेरे सहारे का है। अगर मैं अपने अब्बू को बता देती वो जान से मार देते, क्योंकि तू तख्त हजारे का है। वादा कर शाम को दूध लेकर आएगी। हाँ, मैंने बात की अल्लाह रखी से, वो ही मुझे लाएगी, वो ही हमारी बात आगे बढ़ाएगी। बस तेरी बाहों में मर भी जाऊं तो कोई गम नहीं, तेरी ये बाहें मुझे जन्नत से कम नहीं। ऐसा मत बोल, मेरी जान निकल जाएगी। वादा है तेरी हीरे का, खरक में मिलने तुझसे जरूर आएगी। मालकिन खाना खा लो, गरम गरम बनाया है, लगता है खाना स्वादिष्ट है, मालिक ने भी फालतू खाया है। अल्लाह रखे, तेरे हाथ के खाने का स्वाद ही बढ़ जाता है, जो भी एक बार खाए खाता ही रह जाता है। लाओ खाना दो, भूख है, हमें भी खाना है, याद रखना खाना ग्वाले को भी पहुंचाना है। हाँ हाँ, सालन दूध रोटी छाछ कैसे पहुँचाऊंगी, कहो तो मदद के लिए हीरे को भी ले जाऊंगी। हाँ हाँ जाओ, मगर जल्दी आना है, कभी ये समझो वहाँ रात बिताना है। नहीं नहीं अम्मी जान, हमें तो बस जाना और आना है, हम आपकी बेटी हैं अम्मी अब्बू, जरा भी ना घबराना है। नहीं बेटी, हम बिल्कुल नहीं घबराएंगे। चलो अल्लाह रखी, जल्दी चलो, जाना और आना है, दो चार बातें करनी है और खाना भी खिलाना है। अल्लाह रखी, अंदर जाओ, खाना भी लेकर आओ और साथ के साथ कपड़े भी बदल कर आओ। घर से लड़की को कहाँ को रवाना कर दिया, उस ग्वाले का घर से खाना कर दिया। वो नया ग्वाला है, पकाना नहीं जानता है, मैंने तो मना करी थी मगर तेरा भाई नहीं मानता है। अगर इसी तरह लड़की को सर पे चढ़ाओगी तो वो दिन दूर नहीं जब खड़ी खड़ी पछताओगी। हमारी लड़की ऐसे बोल सुनने से पहले मर जाएगी। रहा तू लंगड़ा का लंगड़ा, तुझे कब अकल आएगी। करो करो अपनी मर्जी करो, हम नहीं समझाएंगे, तुम बुलाते फिरोगे हम नहीं आएंगे। देखा
कितना बोल रहा है ये लंगड़ा, चाल भी ऐसे चलता है जैसे कर रहा हो भंगड़ा। कैसा भी है तो मेरा भाई, उसकी अकल तो भांग ने खाई। ओए गोबर में इतना वजन हो रहा, मेरा तो सिर भी पुलर पुलर कर रहा। मैंने सुना था मोहब्बत में सब कुछ खोना पड़ता है, पर ये नहीं सुना था साला मोहब्बत में गोबर भी ढोना पड़ता है। रांझे कहाँ हो तुम? देखो तुम्हारी हीर आई है, तुम्हारे खाने के लिए खाना लाई है। अल्लाह रखी, रांझा नजर नहीं आ रहा, वो कहाँ जा रहा है? ऐसा ना हो कहीं तेरे बारे में सोच रहा हो और बाहर खाट पे लौट रहा हो। चलो देखते हैं। हीरे तुम बातें करो, मैं अभी जाती हूँ और थोड़ी देर में वापस आती हूँ। कैसा लगा रांझे खाना, जरा स्वाद तो बताना। बड़े प्यार से रोटी खिलाई है, मैं दूध भी पानी की बोतल में लाई है। इन हाथों में इतनी गहराई है, डूब गया पाली तेरा। खाना खत्म हो गया मगर पेट है खाली मेरा। क्या तुम्हें खाना और लेकर आऊं, अपने रांझे को अपने हाथों से खिलाऊं? तू एक वादा कर, खाना रोज लेके आएगी और अपने हाथों से मुझे रोज खिलाएगी। इस दुनिया में दूसरा ऐसा चांद नहीं होगा जिसे मैं चाहूंगी, और मैं अपने चांद से मिलने रोज आऊंगी। कुंडी खटखटाऊंगी, गेट खोल देना, बस एक बार प्यार से हीरे कहके बोल देना। खाना खत्म हो गया हो तो बातें भी करो पूरी, मुझे तो जाना है, मेरी तो है मजबूरी। अल्लाह रखी बुला रही है, हमें जाना है, अम्मी नाराज हो जाएंगी, हमें भी खाना खाना है। फालतू खाना और ले आती, हमारे साथ ही खा लेती। अच्छा तो हम चलते हैं, तुम्हें बार बार सलाम करते हैं। जल्दी चलो, देर का क्या बहाना बनाओगी, अब सलाम के साथ क्या पूरी झुक जाओगी। मैं क्या हो जाता अगर सलाम के साथ थोड़ी झुक जाती, मैं इसी बहाने थोड़ी देर और रुक जाती।
किधर जा रही हो? एक नजर इधर भी लखा लो, जिंदगी सुधर जाएगी। एकदम तुम भी लगा लो। तुम चाचा हो, अपनी उम्र का ख्याल करो। अल्लाह ने एक टांग तोड़ रखी है, अल्लाह से कुछ तो डरो। लंगड़ा जरूर हूँ मगर बॉडी में दम है, टांग से अलग बता मुझ में और क्या कम है। तेरी अकल पे पड़े पत्थर, तू अपनी बीड़ी पी ले, तेरी खाल में भूत भर दूंगी, जीना है तो ढंग से जी ले। ओए होए, तू भी नखरे कर रही है, तुझे और कुछ नजर नहीं आया, तू भी टांग से डर रही है। ओए होए छैल छबीली, हो रही है रंगीली। हीरे मेरी बेटी, तू मेरी जान है, मगर याद रखना इस खानदान की तू शान है। खाना खा लो, बातें बाद में होंगी, मुझे जाके कपड़े भी देने हैं, आने वाला है धोबी। अल्लाह रखी, तेरे खाना खिलाने का अंदाज कहाँ से ढूंढ के लाएंगे, कपड़ों को इतनी देर नहीं हुई, कहो तो नौकरों से भिजवाएंगे। मैंने सोचा हीरे को साथ ले जाऊंगी, घूम भी आएंगे और कपड़े भी दे आऊंगी। अल्लाह रखी, तू एक टाइम में दो काम करती है, ले जाना हीरे को, तू काहे को डरती है। ठीक है अम्मी, मैं अल्लाह रखी के साथ जाती हूँ और जल्दी वापस आती हूँ। चलो तो हीरे, घूम कर आएंगे और धोबी को कपड़े दे कर आएंगे। अल्लाह रखी, क्या ये खाना नहीं चखेगी? अरे क्या मेरी बेटी को भुकाई रखेगी? अल्लाह रखी, हम भी तो खाना खाएंगे, इसके बगैर तो हम भूखे रह जाएंगे। मुझे भूख नहीं है अम्मी, मैं खाना नहीं खाऊंगी, मेरी भूख तो तब बढ़ी होगी तब मैं लौट कर आऊंगी। जाओ बेटी। सुबह सुबह कहाँ का टिकट कटा डाला है, लग रहा है दाल में कुछ काला है। तुम्हें तो हर वक्त दाल काली ही दिखाई देती है, तुमसे ज्यादा तो मुझे अल्लाह रखी चाहती है। हीरे, जो काम ये कर देंगी वो मैं नहीं कर पाऊंगी, तुम इन्हें साथ ले जाओ, मैं नहीं जा पाऊंगी। क्या हुआ अल्लाह रखी, ये नजरिया क्यों बदल डाला? अभी तक तो ठीक था, अब क्या है दाल में काला? तुम इन्हें ले जाओ, मैं यहाँ सब संभाल लूंगी, अगर देर भी हो गई तो मैं अम्मी को मना लूंगी। जाओ, मैं तुम्हारी बात मानती हूँ और इनके साथ जाती हूँ। उस लंगड़े ने मुझे देर कर दी, भांग की बीड़ी मेरे आगे धर दी। बस वो लंगड़ा ही तो मेरी खिलाफत करता है, वरना तो मेरे अब्बू से पूरा गांव डरता है। आओ चलो। पाली तो नजर नहीं आ रहा है, सूरज भी डूबता जा रहा है। चलो चलते हैं घर को, लौट के आएंगे कल को। अल्लाह रखी, जरा इधर आना। अल्लाह रखी, हीरे कहाँ गई है, जरा हमें बताना, हमारी बेटी को हमारे सामने तो लाना। खेतों में गई है, आ जाएगी, वो बच्ची नहीं है और बेटी पे इतनी पाबंदी अच्छी नहीं है। तो उसे अकेली क्यों छोड़ाई? अल्लाह रखी, तुझे शर्म नहीं आई? मालकिन, मैं अभी उसे ढूंढ कर लाऊंगी, तभी चैन से खाना खाऊंगी।
हम खुद तुम्हारे साथ जाएंगे और अपनी हीरे को अपने आप ढूंढ के लाएंगे। मालकिन, जो आपकी अपनी खास है वही हीरे के पास है। मैं कैसे चैन पाऊंगी? चलो तुम्हें ढूंढवा कर लाऊंगी। चलो। तुम्हें पता है, अल्लाह रखी ने मेरी हिम्मत बढ़ा दी है। मुझे मिलना था तुमसे, बस मुझे यह खंदा दी है। मैं तो देखूं सूरज क्यों शर्माया है, क्योंकि मेरा चांद मेरे से मिलने आया है। हीरे कहाँ गई तू? बोलती क्यों नहीं? मेरी आंखों के आगे डोलती क्यों अम्मी नहीं? अम्मी की आवाज है, अम्मी बोल रही है और मेरी जिंदगी में जहर घोल रही है। अम्मी की आवाज, तू जल्दी से भाग जा, कभी अम्मी तुझे देख ले यहाँ से भाग जा। मैं सारी बात दबा लूंगा, तू इधर जा, मैं उधर ढूंढवा लूंगा। बुल्ली, तू यहाँ है तो हीरे कहाँ है? अरे पाली, क्या मेरी हीरे यहाँ आई? पूरा जंगल छान लिया, मुझे कहीं नहीं पाई। चलो मैं तुम्हारे साथ ढूंढवा लूंगा, जहाँ भी होएगी मैं वहीं दिखवा लूंगा। चलो। हीरे, अगर तू मिल गई तो राज खुल जाएगा और पकड़े गए तो मरना हो जाएगा। अब कहाँ जाऊंगी मैं, तो यहाँ रल जाऊंगी। अरे बुल्ली, शाम होने आई लेकिन मेरी हीरे अभी तक नहीं पाई। मेरी नजर में भी नहीं आई और तुम्हारे पीछे मैं भी थक आई। हीरे, तुझे ढूंढते ढूंढते मेरी आंखें भी भर आई। अरे तुम दोनों क्यों रो रही हो? बेकार में अपनी आंखें क्यों खो रही हो? चलो। हीरे,
पाली हम तुम्हें तुम्हारा इनाम देते हैं, नजराना अच्छा सा हम तुम्हें दाम देते हैं। अबू, हमारी जान की कीमत कम रहेगी, इनाम कम है, दुनिया क्या कहेगी? जब हमारी हीरे ने दिल से ये बात बोली है तो दे दो सारे पैसे, आपने ये गड्डी क्यों खोली है? बेटी के लिए तो हम अपनी जान निछावर कर देंगे, जितनी हमारी बेटी बोलेगी उस दौलत से हम इसकी झोली भर देंगे। जो आपने मुझे तोहफा दिया स्वीकार है, इस घर से तो मुझे विशेष प्यार है। माँ बाप की नजरों से बच के खूब गई, क्या जरूरत थी से वहाँ जाने की, जो तालाब में डूब गई। तू चुप कर लंगड़े, तुझे 100 बार समझाया है, तूने आज फिर मेरी हीरे का मजाक उड़ाया है। मजाक तो तुम मान रहे हो, हीरे के अम्मी अब्बू, वो दिन दूर नहीं जब उखड़ेगा इस घर का तंबू। देखो कैसी लग रही है रांझे हीर तुम्हारी, घूंघट उठा के देख लो, इजाजत है हमारी। खुदा को गवाह मानकर तेरी तस्वीर दिल में उतार लूं, पलके बिछा कर के राहों में तेरी जुल्फे फूलों से संवार दूं। दिल करता है तुम्हारी बाहों में जीवन गुजार दूं, खुदा भी तुमको याद ना आए इतना प्यार दूं। जब मेरे जीवन की राहों में खुशियां लुटाएगी और सब तेरे प्यार से मिलेगी, तभी तो खुदा की याद आएगी। अच्छा अब मैं चलती हूँ, मुझे कल भी आना है और तुम्हारे लिए शाम को दूध भी तो लाना है। लगता है हीरे को भी मुझसे मोहब्बत हो गई, या खुदा मेरे प्यार की जीत हो गई। तेरी जीत तो मैं कराऊंगा, तुझको बांध के खूब लठ बजाऊंगा। कहाँ है हीरे, क्या तू मुझे बताएगी? यही कहीं होगी, आ जाएगी। ये कहाँ से आ रही है? अबूजी, आज हमारी हीरे बड़ी खुश नजर आ रही है, पर खुशी की बात वो हमें क्यों नहीं बता रही है? बेटी की खुशी की बात दिल से जान लिया करो, और जो बेटी मांगे उसे ही मान लिया करो। मुझे अब्बू से कुछ कहना है। अब्बू मना मत करना, वरना मुझे नहीं सहना है। हम अपनी बेटी की खुशी में दौलत लुटा देंगे, हाँ कह दी तो कह दी, वरना अपनी जुबान कटा देंगे। मांग बेटी मांग, जो तेरे होठों पे आई है, खोल दे दिल की बात जो तूने दिल में छिपाई है। अब्बू अब्बू हीरे जरा इधर आओ तो, ये क्या है जरा बताओ तो। करो करो, बेटी की इच्छा पूरी करो, जात बिरादरी से बिल्कुल न डरो, वो तख्त हजारे का हमारा दुश्मन, उसे देखकर हमारा मन है दुखी, वही बेटी को उसकी गोद में देखकर हमारा भाई देखो कितना खुशी। देखो लंगड़े ने मेरी बेटी पर आज फिर दाग लगाया है। अरे किसी की सुनी सुनाई कह रहा है या फिर देख के आया है? क्या देख कर आया हूँ वहाँ,
बांध कर चल रही उसकी पिटाई है। अपनी बेटी को समझाओ, पूरी बिरादरी में नाक कटाई है। हीरे, हम क्या सुन रहे हैं तुम्हारे बारे में? लोग क्यों बदनाम कर रहे हैं तुम्हें सारे में? हराम जादे, ऐसा कदम उठाने से पहले तो डरी नहीं? अपने बाप की पगड़ी उछालने से पहले तो कहीं डूब मरी नहीं? तुझे इतना लाड लड़ाया, गलती तो मेरे से हुई है। मैं तो जीते जी मर गया, इज्जत तो मेरी गई है। नहीं अब्बू, मैं अपने रांझे के बिना नहीं रहूंगी। अगर मेरा प्यार मुझे ना मिला तो मैं जहर पीऊंगी। देखा देखा, पहली बार इस खानदान में इज्जत के ढोल फटे हैं। अरे जिन्होंने हमारे सर काटे वो ही हमारी इज्जत पे डटे हैं। चुप कर कमबख्त, तेरा काम हो गया है। अरे दिल का दर्द सुन ले, तेरा भाई भी रो गया है। बेटी की सुनकर तो भाई ने भी आंसू बहाए हैं। इस भाई का भी निकाह करना है, कभी मन में सवाल आए हैं? ठीक है, ये बात मान लो सारे, वरना इस हवेली में लग जाएंगे लारे। कोई बात नहीं, मैं तो पूरी उम्र यूं ही काट लूंगा, मगर एक बात सुन ले, बगैर निकाह के आधी दौलत बांट लूंगा। कहाँ लेके आई है, लगता है अब तो बस मौत ही आखिरी दवाई है। हमने अपनी बेटी के आगे गर्दन झुकाई है और तख्त हजारे से हमने दुश्मनी मिटाई है। कुछ कहने से पहले बिरादर से डर लिए? अगर बिरादर ने टोक दिया तो बिना मौत के मर लिए? क्या करता, हीर ने हमारा दुश्मन मिला दिया। तख्त हजारे से हमने हीर का जोड़ा मंगा लिया। अब्बू तुम्हारा लाख लाख शुक्र है, तुमने मुझ पे करम कर दिया। मेरा दिल का प्यारा, मेरा रांझा मेरी झोली में भर दिया। तेरी झोली क्या बातों से भर जाएगी, तख्त हजारे से कभी बारात ना आएगी। तू मेरा चाचा नहीं, दुश्मन है जन्म जन्म का। तू मुझसे बैर निकाल रहा है, कौन से जन्म का? इस भाई को लानत है, कभी शर्म नहीं आई। इस भाई के हाथों में आज तक मेहंदी नहीं लगवाई। मैं तो रांझे को पाऊंगी या नहीं पाऊंगी, पहले लंगड़े तेरा ही निकाह कराऊंगी। Thank you.
ये टांग कैसे एक तरफ को गिरा रखी है? क्या देख रही हो टांग टटोल के? कभी दिल भी देखो आंखें खोल के। हाय राजा, तू मेरे दिल का जानी है, ये मेरे दिल ने बात मानी है। हाय, क्यों मैं इतने दिन से तुझसे दूर हूँ, तुझको देखकर कुछ कहने को मजबूर हूँ। यूं ही देखते रहोगे नजरें टेढ़ी करते? आ जाओ मेरे राजा, आओ देखूं तुम्हें बाहों में भर के। यहाँ खुले में मुझे पिटवाएगी, चल अकेले में तुझे घुमाने ले चलूंगा मेले में। चलो कहीं और चलते हैं। आओ एक दूसरे को बाहों में भरते हैं। अए चल मेरी अंगूरी, आज कर लूंगा अपने दिल की इच्छा पूरी। हाय अल्लाह। चलो हरामजादे, अरे मारे छोड़ो, अरे लंगड़े को मत मारो, अरे मार जाओ, मेरे हाथ तोड़ो, ले ले लंगड़े को मत छोड़ो, अरे मार जाओ, ले अरे मर जाना, छोड़ो, मेरी हड्डी तोड़ नहीं रहो, अरे ऐसे कुकड़ी से तू बोलियो, लाइन मारेगा तू, छोड़ दो। अरे मर गया, अरे अरे ऐसे मत मारो, अरे मुझे छोड़ दो। और रुक जा हरामजादे, तुझ में तो आज चप्पल लगाऊंगी, ले अपनी चप्पल तो ले जा। देखा बन गई ना बात। सुबह के गए हुए हैं, जल्दी आने के कह रहे थे, अभी तक तो आए नहीं है। आ गए तुम? हाँ। अपने भाई से कहूंगा हीरे के अब्बू ने बुलाया है और पिछला सिकवा सब मिटाया है। ये लो पानी। आने में तुमने देरी कर दी, क्या खेत की तुमने सारी क्यारी भर दी? हाँ हाँ, ट्यूबवेल बंद कराया हूँ, सारी क्यारी भर आया हूँ। क्या देवर जी खेत से आ गए? हाँ, वो सारा काम निपटा आए। ठीक है। बैठो देवर जी बैठो। हीरे के बाप ने प्यार दिखाया है, या से सगुन का जोड़ा मंगाया है। अच्छा देवर जी, कैसे वो बोलती है और होठों को कैसे वो खोलती है? क्या वो खुल के सब बताती है या तुम्हारे सामने थोड़ा शर्माती है? हाँ भाभी, वो कम बोलती है मगर मेरे आगे पीछे डोलती है। हाँ भाई, अब वो अपनी औकात जान गए, तभी तो जंगशाला वाले हमारे रास्ता मान गए। ठीक है, हम भी दुश्मनी छोड़कर उनके गले मिल जाएंगे और हम सब मिलकर वहाँ सगुन पूछेंगे। अरे वाह, अपने भाई के लिए दुश्मनी भुलाओगे? अपनी जान हथेली पर रख के सगुन लेके जाओगे? मेरे भाई की भी कोई बात है, मेरे भाई को वो जानते नहीं, मेरे प्यार ने मनाए वरना वो मानते नहीं। चलो तो देवर जी, काम करो दौड़ा दौड़ा, आज ही भेज देती हूँ सगुन का जोड़ा। ठीक है
सब मिलकर खुशी मनाओ। जाओ जल्दी से सबको चाय पिलाओ। ठीक है तो मैं अभी जाती हूँ, चाय तो पकी रखी है, लेके आती हूँ। वे भाभी भी कैसी दौड़ी दौड़ी जा रही है, मुझे लगा इनके खुशी ज्यादा छा रही है। वाह भाभी ने कितनी मीठी चाय पिलाई है, मुझे लग रहा भाभी ने दिल से बनाई है। चल बेटा से एक सिल्ली सेवा तो करनी है। ओए खोपड़ी भी देखो जी दुल्हन के लिए फल और मिठाई भी ले जानी है और वहाँ जाके दुल्हन को भी खिलानी है। ठीक है ठीक है जाओ, जो भी कहना अभी कह दो, सारा सामान इसमें रख दो। ये सारा सामान दिल से ले जाऊंगा और जाके अपने समधी को प्यार से खिलाऊंगा। ठीक है खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। ठीक है अल्लाह हाफिज। चलो बाजी अब तो छोटी भी आ जाएगी। अभी नहीं आए हैं, लगता है जंग वालों से घबराए हैं। देखा छोटे कैसी शुभ घड़ी आई है, हमारे शेख चिल्ली रांझे और हीर ने दुश्मनी मिटाई है। ठीक है आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं, तभी तो हम यहाँ आ रहे हैं। हाँ भाई, भाई रांझे ने काम किया है अच्छा, प्यार लगता है मुझे उसका सच्चा। ठीक है ठीक है। तने काहे को ये लट्ठो का है, लंगड़े तूने हमारा रास्ता काहे के लिए रोका है। अरे आओ रे। क्या इन पर लठ बजाओ रे। अरे तुमने हमारा गार्ड क्यों तोड़ा, हम तो लाए थे जरे से हीर का जोड़ा। इस जोड़े में आग लगा दूंगा, चले जाओ वापस वरना लाश कुत्तों को खिला दूंगा। अरे हमने तो भाई की मोहब्बत में सर झुकाया है, वरना हम भी लड़ते। अरे तुम्हारी क्या औखा जंग साले वालों, तुम तो हमारे कदमों में पड़ते। इनको और सबक सिखाओ रे, इन पर फिर लट बरसाओ रे। अरे मारे, उठा लो ये जोड़ा जिसने इन पर ज्यादा लट तोड़ा। चलो
अरे अल्लाह रखी, कहाँ से आई है ये तो बता, मुझे एक गिलास पानी लाके तो पिला। पहले पानी लाकर पिलाऊंगी, कहाँ से आई हूँ सारी बताऊंगी। हम इजाजत देते हैं, यहाँ से जाइए, एक गिलास पानी जल्दी से लाइए। आपने इजाजत दे दी, अब मैं जाऊंगी, आपको एक गिलास पानी लाकर पिलाऊंगी। के कभी नहीं देखेंगे इस गांव को। छोटे चल घर, चल भाईजान, चलो। जाके रांझे को समझा दूंगा और इस गांव में कभी नहीं आने दूंगा। चल भाईजान, मेरी तो टांग तोड़ दे। देखा गांव वाले, इस चौधरी ने गांव की कैसी ना कटाई है। लड़की का जोड़ा मंगवाने के लिए तख्त हजारे खबर पहुंचाई है। अरे बच्चों के लिए झुकना पड़ता है संसार में, मैं तो इंसान हूँ, खुदा भी झुकता है प्यार में। देखा देखा, अब अपने आप को खुदा भी मानने लगा। बात गांव की आई तो अपनी बात से भागने लगा। देखो चौधरी, तुम्हारा फरमान था जो झुकेगा गांव से निकाल देंगे, तखत हजारे से नाता जोड़ा तो तुम्हारा हुक्का पानी गिरा देंगे। अरे पंचो, मेरी बात तो सुनो, जो मैं कह रहा हूँ उसे गौर से तो गुनो। सुन सुना ले चौधरी, अकेले ही रह जाओगे, गांव साथ नहीं देगा, अकेले खड़े पछताओगे। और मैं क्या करूँ, मुझे बताओ तो सही, कोई रास्ता मुझे सुझाओ तो सही। बताना क्या, अटखेड़े वाला तैयार है, हमसे भी ज्यादा खानदानी और जमींदार है। अरे कोई ठीक ठाक तो बताना, मैंने सुना है वो लड़का है काना काना। देखा गांव वालों, काना है तो क्या हुआ, मुंह तो गुलाब जैसा है। अब जैसा तेरी बेटी ने किया उसे भरना तो वैसा है। ठीक है, उन्होंने अब तक जोड़ा नहीं पहुंचाया, मैंने तो भरोसा किया उन पर वही बेवफा पाया। अगर ये मुंह काला ना करती तो हमें ये ना सुनना पड़ता, और ना हया से ये सर झुकता, और ना समाज हमसे लड़ता। दोनों तरफ की सलामती से ही फैसला आबाद होता है, और एक तरफ के फैसले से तो बर्बाद ही होता है। मैं तो तुम्हारी हूँ ना, मुझे मजबूर कर सकते हो, पर मेरे रांझे को कैसे दूर कर सकते हो। देखा पंचो, कैसे भाषण झाड़ रही है, शर्म तो आई ना होगी, कैसे पंचो में मुंह फाड़ रही है। सुन लो गांव वालों, अगर आज के बाद कोई चौधरी से बोला तो गांव साथ नहीं होगा, वो खुद उठाएगा अपनी बेटी का डोला। नहीं पंचो, मुझे इतनी बड़ी सजा ना दो, मैं झेल नहीं पाऊंगा, मैं सदा पंचो के साथ हूँ, तुम्हारा हुक्म बजाऊंगा। चलो पंचो, मंगा लो सगुन का जोड़ा अटखेड़े से, आएगी बारात कन्नू की झूमती अटखेड़े से। अबू सुन लो, अगर तुम अटखेड़े से बारात नहीं मंगाओगे तो तुम अपनी बेटी का डोला नहीं जनाजा उठाओगे। चुप हो जा बदजुबान, तेरी वजह से तेरा बाप सर झुकाए खड़ा है। तू अपना फैसला बदल या ना बदल, हमारा फैसला बदला पड़ा है। चुप हो जा बेटी, माना मैं तेरा दिल तोड़ नहीं सकता, मगर मैं समाज की आन बान शान भी छोड़ नहीं सकता। ठीक है, तो मैं भी दिल की पूरी बात धरूंगी, डोला तो तब उठेगा ना जब मैं निकाह कबूल करूंगी। ओह, आ, ओह, आ,
तो कमर तोड़ दी। ये सब काम बंद करो। हमने तो सोचा था दुश्मनी भूल जाएंगे, हमें क्या पता था वो हमारी जान को बनाएंगे। शेख को पता न चल जा हीर की शादी है, वरना इस घर की तो बर्बादी ही बर्बादी है। छोटे जाके अपनी भाभी को सारा हाल बताना है। उसे ऊपर कमरे में बंद कर दो, ना देना पानी ना उसे देना खाना है। चलो चलो। काजी क्या देरी है, निका पड़वाओ, जाकर दुल्हन से कबूल करवाओ। मैं अभी जाता हूँ और दुल्हन से हाँ करा के आता हूँ। भाभी भाभी भाभी, तू ऐसे ही बंद रहेगा। भाभी भाभी बाद में कर लिया सफाई, पहले कर दो देवर की रिहाई। भाभी रोटी दे दो, रोटी और चिल्ला। भाभी खोल दे, भाभी खोल दे, भाभी ये झाड़ू छोड़ दे, बाहर का ताला तोड़ दे। पहले इसकी सुनो। भैया भैया भैया, भैंस बाद में निला लियो। भैया भैया, भैंस को बाद में निलाना, पहले अपने भाई को छोड़ाना। मचा हल्ला, इतना मचा है। रोटी दे दो मुझे, खोल दो भाभी, बंद रहेगा। खोल दो भैया, भैया बाद में डालियो भैंस का पानी, पहले कर दो भाई पे मेहरबानी। भैया भैया भैया, बड़े भाई, भैया की मेट देता भाई, मुझे भूख लग रही है, मुझे भूख लग रही है। भैया बंद रहे, भैया भाभी तेरी वजह से तो मार खाई और हमसे मांग रहा रिहाई। ओबे ओबे, घर में कोई नहीं सुन रहा, सब आप अपने काम में लग रहे, मेरी कोई नहीं सुन रहा। भैया भाभी, भैया भैया मुझे खोल दो, मैं कहीं नहीं जाऊंगा। भैया हाथ जुड़वा लो, हाथ जुड़वा लो, हाथ जुड़वा लो, मैं कहीं नहीं जाऊंगा। हाँ खोल दो, वरना मैं भूखा मर जाऊंगा। जैसा भी है बेटी, हमारी इज्जत रख लेना। काजी जी आएंगे, निका कबूल कर लेना। भैया भाभी, भैया भैया मुझे खोल दो, मैं कहीं नहीं जाऊंगा। भैया क्या करूं, कोई भी नजर नहीं आ रहा, अब किसका ढूंढूं सहारा। भैया भाभी, भैया भाभी, अब भाभी चुटकी ऐसे ले रही है, चुटकी। छोटी भाभी, छोटी भाभी, छोटी भाभी, थोड़ी सी कर दो मेहरबानी, अगर खाना न दे तो थोड़ा सा दे दो पानी। प्यार के चक्कर में पड़ेगा, अब तुझे भूखे प्यासे मरना पड़ेगा। भाभी लंबो, भाभी लंबो, भाभी लंबो, तू भी हो रही है मेरी जंबो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या लड़की ने निकाह कबूल किया? लड़की क्या तेरी समझ में आया है? यही पता करने काजी आपके पास आया है। लिया लिया, जल्दी लिया भाभी, आते रहिए दोनों भाभी, पता नहीं मेरे में क्या है खराबी। लो देवर जी, पानी पियोगे, बिना पानी के नहीं जियोगे। भाभी भैया से क्या कह, इजाजत दिलवा दो, वरना इस पानी की जगह जहर पिलवा दो। अरे जो तूने करना था वो तो कर दिया, और क्या करवाएगा, तेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, अब तो हमें सबको मरवाएगा। भाभी भाभी भाभी, मैं तुमसे कुछ नहीं छिपाता, तुम मुझे सब जानती हो,
फिर भी सेख चिल्ली रांझे का अपना देवर नहीं मानती हो। चल छोटे, काम तो सुने किए बहुत खोटे। प्यार है तभी तो तुझे पानी दे रही हूँ, और मैं अपने लिए खुद मुसीबत ले रही हूँ। ना सुनो तो तबाही, कहने को छोटा भाई। जब तक दुश्मन की बेटी का निकाह ना हो जाएगा, ना इसे कोई खाना देगा ना इसे कोई पानी पिलाएगा। भैया भैया, मैं आपका भाई हूँ, क्या तुम ये नहीं जानते? वो मेरे प्यार में मर जाएगी, तुम उस हीरे की मोहब्बत को नहीं जानते। तेरी मोहब्बत में लगे आग, हमारा क्या कसूर था? उसने हमें पिटवाया, वो घमंड में चोर था। खबरदार, अब यहाँ कोई नहीं आएगा। अरे खाना तो खाना, कोई से पानी भी नहीं पिलाएगा। चलो भाभी, भाभी, भाभी थोड़ी सी बात मान ले, अपने देवर का दर्द पहचान ले। भैया, भाभी, भैया भैया, मुझे खोल दो, मैं कहीं नहीं जाऊंगा। भैया पोड़ दी मेरी तो किस्मत। क्या तुझे पता है लड़की, तेरी एक नापे बारात वापस चली जाएगी, और तू जानती है चौधरी की इज्जत कभी लौटकर वापस नहीं आएगी। चले जाओ, तुम्हें पता है, फिर भी मुझे सताने आए हो, मेरी मौत को बुलावा देते हो, क्यों रजिस्टर लेकर आए हो? शर्म कर शर्म, बाहर बारात बैठी है, उसे वापस कराएगी? अगर बारात वापस गई तो हमारी नाक कट जाएगी। इसे नाक की परवाह नहीं, ये तख्त हजारे जाएगी, तुम्हारी नाक का क्या भाभी, कट कर दोबारा उगाएगी। देखा, आज तो घर वाले मजाक कर रहे हैं, कल बाहर वाले करेंगे। और मत कर निकाह कबूल, करम जली, हम जहर खा के मरेंगे। छोड़ दो मुझे अकेला, खुदा के वास्ते इस मनुष्य काल में, पहना दो कफन दुल्हन को, जोड़ा ले जाओ कब्रिस्तान में। मियां, अंदर की आवाज नहीं आ रही है, इतनी देर क्यों आ रही है? वही तो बात है तारिक भाई, जो चौधरी साहब की ब्रादर ना आई। काजी को गए, काफी देर हो गई, उन्हें बुलाओ ना, लड़की ने हाँ कर दी होगी, आके बताओ ना। हमारी इज्जत को बचा लो जनाब, अगर नहीं किया निकाह कबूल तो हो जाएगी बात खराब। अगर मैं कुछ कर सकता हूँ और तुम मानते हो, इस काजी को क्या चाहिए तुम जानते हो। ठीक है, जान गया जनाब, और जो तुम्हें चाहिए मैं मान गया जनाब। मत उखाड़ तो इज्जत के झंडे, फिर कभी नहीं लहराएंगे। और मेरी बात मान बेटी, वरना तेरे अब्बू जीते जी मर जाएंगे। लड़की निकाह को हाँ कर दे और सबको खुश कर दे। क्या हुआ भाई, इतनी देर लगा दी? क्या निकाह की हाँ में हीर ने गर्दन हिला दी? हीर ने निकाह किया कबूल गर्दन झुका के, और बारातियों से कह दो दुल्हन को ले जाए डोली में बैठा के। भूली, अल्लाह रखी, क्या सोच रही हो? निकाह कबूल हुआ, क्या खुश नहीं हो? हमारे दिल की ना पूछो,
तो अच्छा ही है, ये तो खुदा ही जाने क्या सच्चाई है। ओए तुम्हारे पड़ोसी का लौंडा जा रहा भोजराम का। सतीश, सतीश बेटा, सतीश बाबू, भैया भाईजान, रही रही ऊपर आ जा, ऊपर आ जा, ऊपर आ जा। आजा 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 आजा। बड़ा ज्यादा कुंडी खोलना। अरे भैया तो कहीं दिखाई नहीं दे रहे, दूर तो भी पीछे भी निकल लेता हूँ। हीरे का निकाह हो गया, ये राजे को कैसे बताएं? वो डोली में बैठ वो रहा रांझे हाला रखी। रांझे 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 बुल्ली अल्लाह रखी, तुम कैसे भाग के आई हो, मुझे लगता है मेरे दुख की खबर लाई हो। रांझे गजब हो गया, रांझे गजब हो गया। हाँ रांझे, जुलम हो गया, जुलम हो गया। रांझे तू तो हीरे की जान है और वो तुझे याद कर करके बहुत परेशान है। हाँ रांझे, वो जा रही है हीर तेरी, फोड़ के तकदीर तेरी। हीरे चाली लूटा है तूने पाड़ी, हीरे तू छोड़ चाली लूटा है तूने पाड़ी। तेरी गदर हीरे मैंने छोटा तंग दिया जारा जारा, तेरे प्यार में हीरे मैं तो बड़ा पिरू बंजारा, तेरे प्यार में हीरे मैं तो देख जारी क्यों तू बनेगी।